तो जैसे कि देख सकते हो ये हमारा लकी है, और लकी को देखो यहाँ पे किसी ने मार दिया, अभी पता नहीं किसने मारा है। यहाँ पे ये दर्द है, देखो इसकी आवाज़ सुनो। देखो ये इंसान तो है नहीं जो आपको बोल के बता देगा, और ये जानवर देखो कितना दर्द हो रहा है। यहाँ पे देखो कैसा हो चुका है। ये देखो यहाँ पे, ये देखो हमारी मम्मी उनको दवा लगा रहे हैं, बाकी देखो इसको कितना दर्द हो रहा है यहाँ पे। तो मैं यही आप सबसे कहना चाहता हूँ, आप लोग खाना नहीं दे पाते हो तो जानवर को ऐसे मारो मत, दर्द बहुत होता है इससे। देखो मुंह से बोल नहीं पाता, वो भी दर्द होता है इससे भी। ये देखो क्या हो गया, ये देखो इसे देख के ये भी चिल्ला रहा है। देखो